इस अलार्म क्लॉक को मैं बहुत दिन से सोच रही थी बाय करने की, लेकिन जब भी मैं इसको बाय करने की कोशिश करती हूँ आउट ऑफ स्टॉक चली जाती है। इस बार मैंने इसको अमेज़न से बाय कर लिया है। इस वॉच के अंदर इतने सारे फंक्शन मिल रहे हैं ना, एक डिजिटल वॉच में होते हैं, जैसे अलार्म क्लॉक, टाइम एंड डेट सेट, मंथ एंड ईयर। ये वॉच एकदम से लाइट वेट है। वॉच के साथ साथ में आप इसमें टेम्परेचर भी देख सकते हैं। और इसको बाय करने के लिए आपको मुझे कमेंट करना होगा लिंक, और मैंने इसमें अपना टाइम, डेट, मंथ, ईयर सब सेट कर लिया है।